नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने YouTube चैनल में। कनिष्ठ सहायक भर्ती 2019 टाइपिंग टेस्ट रिलीज़ हो चुकी है और अब हम देखेंगे कि टाइपिंग टेस्ट के समय हमें क्या क्या यहाँ सावधानियाँ रखनी है, किस तरीके से टाइपिंग टेस्ट होता है और टाइपिंग टेस्ट पास करने के लिए हमें किन किन बातों का ध्यान रखना बहुत ही ज़रूरी है। सबसे पहले आपको बता दें कि शुरुआत में 1100 कुछ पद थे, उसके बाद विभिन्न विभागों से और नोटिफिकेशन रिलीज़ किए गए, जिसके अनुसार लगभग 27 विभागों में अब 1400 प्लस पद यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। तो इस बार पद ज़्यादा हैं और लगभग 10 गुना अभ्यर्थियों को यहाँ पे टाइपिंग के लिए बुलाया गया है। तो टाइपिंग को किन लोगों को डरना नहीं चाहिए वो हम बता देते हैं। सबसे पहले उन लोगों को टाइपिंग के लिए नहीं डरना चाहिए जिनकी इस समय 25-30 टाइपिंग स्पीड आ रही है और आप 5 वर्ड पर मिनट के पर वर्ड के हिसाब से देखेंगे तो आप उस हिसाब से 30 वर्ड पर मिनट अगर कर ले रहे हैं तो आप टाइपिंग टेस्ट में पास हो जाएंगे 100%। और आपको बता दें कि जिन लोगों के एकेडमिक में 30 बन रहे हैं लगभग, तो वो लोग अपने को सेफ जोन में समझ सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो कट ऑफ जाएगी, कट ऑफ भी ज़्यादा कोई अंतर नहीं देखने को मिलेगा। लगभग जितनी गई है कट ऑफ उसमें 30 अंक जोड़ दें और उससे -1 या 2, उससे मतलब कि किस हिसाब से यहाँ पे कट ऑफ देखने को मिलेगी हम बता देते हैं आपको। कलर चेंज कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए, सबसे पहले देख लीजिए, अगर आपकी कट ऑफ 40 गई है, 40 से ज़्यादा गई है, 40 गई है, तो आप अगर 30 जोड़ेंगे तो यहाँ पे कितना हो रहा है 70, और इससे -1 या 2 या 3 इतने तक माइनस में कट ऑफ जा सकती है। मतलब कि अगर 41 कट ऑफ गई है तो उसके लिए लगभग 68, 69, 70 नंबर जिनके टोटल एकेडमिक कोई मिला के मिल रहे हैं, वो लोग यहाँ पे क्वालिफाई हो जाएंगे। बशर्ते शर्त यह है कि आपको टाइपिंग टेस्ट उत्तीर्ण करना है। तो जिन लोगों के इतने नंबर बन रहे हैं तो वो लोग पूरा दिल लगा के इसमें टाइपिंग शुरू कर दें और कीबोर्ड पे आराम से टाइपिंग करें, ज़्यादा स्पीड में करने की कोशिश ना करें। इससे आपकी टाइपिंग स्पीड इंक्रीज नहीं होगी और उल्टा गलतियाँ, एक्यूरेसी आपकी घटती चली जाएगी। तो आपको टाइपिंग के लिए जो सबसे बड़ी बात है वो यह है कि आपको आराम से टाइपिंग करनी है। और अगर तेज़ टाइपिंग करेंगे तो आप यहाँ पे एक्यूरेसी ख़राब होने का चांस रहेगा और आप उसमें डिस्क्वालीफाई हो सकते हैं। और आराम से टाइपिंग करते रहेंगे, स्पीड अपने आप बढ़ेगी, तो इसके लिए घबराने की ज़रूरत नहीं है। 6-7 घंटे आप डेली टाइपिंग कीजिए। और टाइपिंग के समय क्या डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, तो हम आपको बता दें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं होगा, क्योंकि जो टाइपिंग होती है लखनऊ में ITI कॉलेज है, वहाँ पे होती है। वहाँ पे अगर आयोग में टाइपिंग होती तो वेरिफिकेशन होता, मगर यहाँ पे है तो इसलिए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं होगा। और बता दें आपको, इसमें कुछ लोग फेल क्यों हो जाते हैं, वो जो लोग ज़्यादा डरते हैं, उनको लगता है कि मैं पास कर पाऊँगा या नहीं कर पाऊँगा, तो उनके लिए मेरा सुझाव यह है कि आप ये समझ लीजिए कि नौकरी हमको लेनी नहीं है बल्कि उनको देनी है। अगर आप ये समझ लेंगे अगर ये नौकरी नहीं मिली तो मेरे पास और चांस हैं, मैं कहीं और अच्छी नौकरी लेकर दिखाऊंगा, तो आप इस सोच के साथ अगर जाएंगे तो आपको डर कतई नहीं लगेगा वहाँ पे, और आप अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे। बस आप अगर अपने आप को बेरोज़गार समझेंगे कि किसी तरीके से कोई भी वैकेंसी में कोई भी नौकरी मिल जाए, तो आप डर जाएंगे और आपको प्रेशर ज़्यादा होगा, जिससे आप वहाँ पे टाइपिंग टेस्ट में अच्छा प्रदर्शन करने में सफल नहीं हो पाएंगे। तो मेरा सुझाव यही है कि आप ये समझ लीजिए कि फेल हो या पास हो उससे मुझे लेना देना नहीं, मुझे बस टाइप करना है, बस ये समझ लीजिए। क्योंकि और चांसेस हैं, अभी UPTPSC में कई 50,000 वैकेंसी आने वाली हैं, वहाँ हो जाएगा या नहीं होगा। तो आप ये समझ लीजिए कि आपके पास कोई ऐसा नहीं है कि आपको यही नौकरी मिलनी है,
मेरे पास दूसरा विकल्प है, मैं दूसरी नौकरी के लिए ट्राई करूँगा और अच्छी नौकरी लेकर दिखाऊँगा। ठीक है, तो ये सोच के साथ जाइए। और इसका मतलब ये नहीं कि आपको नौकरी ना मिले तो कोई बात नहीं, नौकरी आपको लेनी है और ज़रूर लेनी है, और यही नौकरी लेनी है। इसलिए आपको सोच केवल बदलनी है, अपने दिल को दूसरी तरीके से ले जाना है और सोच को दूसरी तरीके से वहाँ पे प्रदर्शित करना है। अगर ये आप कर ले जा रहे हैं तो आप टाइपिंग टेस्ट में 100% पास हो जाएंगे। और मैटर कैसा आता है तो आपको पता ही है, हिंदी और इंग्लिश में 5-5 मिनट की टाइपिंग होनी है। और आपको बता दें कि यहाँ पे वर्ड हाईलाइट होते रहेंगे, जो एरर होगा एरर शो करेगा। और हिंदी इंग्लिश दोनों में टाइपिंग होनी है। 5 मिनट के पहले इंग्लिश में होगी, फिर हिंदी में टाइपिंग होगी। मेरा सुझाव यही रहेगा कि आप सीट एडजस्ट कर लें, वहाँ पे जिस हिसाब से घर पे टाइपिंग करते हैं उस हिसाब से टाइपिंग करें, जिससे आपको कोई भी समस्या का सामना ना करना पड़े। तो और भी कोई अगर आपके सवाल या क्वेश्चन है तो हमें कमेंट करें, हमें आपके कमेंट का इंतज़ार रहेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।